दोस्तों बहुत लोगों के मैसेज मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे देखने को मिल रहे हैं, जिनमें सभी का एक ही सवाल है। वो मुझसे कह रहे हैं कि भाई हमारी रील्स की जो ड्राफ्ट की वीडियो है उसके साउंड को रिमूव कर दिया गया है, पता नहीं ऑटोमेटिकली खुद ही रिमूव हो गया है। यानी कि उनकी जो रील्स की वीडियो थी, जो सॉन्ग उन्होंने उसमें ऐड करके रखा हुआ था, वो सॉन्ग वहां से हट गया है रील्स की वीडियो से, या फिर उनकी जो वॉइस थी जो कि उनकी वीडियो के अंदर थी, वो वॉइस वहां से हट चुकी है। तो इस तरह की प्रॉब्लम बहुत लोगों को आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है और ये प्रॉब्लम आपको क्यों आई है और आगे के लिए इस प्रॉब्लम से कैसे बचना है, सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप चाहते हो कि हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद एसएस यूट्यूब चैनल। चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। काफ़ी लोगों को यही प्रॉब्लम आ रही है कि उनकी जो रील्स की ड्राफ्ट की वीडियो है उसके साउंड को रिमूव कर दिया है, ऑटोमेटिकली रिमूव हो गया है, वहाँ से रील्स के अंदर से वो साउंड जो है हट गया है। गाइज ये प्रॉब्लम आपके साथ में क्यों आई है? मैंने बहुत लोगों से जो बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि हमारी जो रील्स की वीडियो थी, हमारे ड्राफ्ट के अंदर 30 वीडियो हमने सेव करके रखी थी, फिर 40 वीडियो हमने सेव करके रखी थी। मैंने उनसे पूछा कि कितना टाइम हो गया था इनको सेव किए हुए। उन्होंने कहा कि भाई मुझे तो 1 मंथ हो गया था, किसी ने कहा भाई मुझे तो 20 दिन हो गए थे, किसी ने कहा भाई 25 दिन पुरानी मेरी ये वीडियो थी। तो गाइज मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि अगर आप 6 से 7 वीडियो से ज़्यादा अपने ड्राफ्ट के अंदर सेव करके रखते हो और आप उनको अपलोड नहीं करते हो तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली एक बग क्रिएट हो जाता है, जिस कारण से हमारी वो वीडियो या तो डिलीट कर दी जाती है या फिर जो है उनके साउंड को रिमूव कर दिया जाता है। और जब साउंड को रिमूव कर दिया जाता है, वीडियो को डिलीट कर दी जाती है, तो वो वीडियो ना तो वापस आती हैं और ना ही उनका साउंड वापस आता है, क्योंकि वो टेक्निकल फॉल्ट की वजह से एक एरर उसके अंदर आ जाता है, जिस वजह से उसके साउंड को रिमूव कर दिया जाता है और उन सभी वीडियो को डिलीट भी कभी कभी कर दिया जाता है ड्राफ्ट के अंदर से। तो मैं आपको हर एक वीडियो के अंदर बताता हूं कि आपको रील्स के ड्राफ्ट के अंदर ज़्यादा वीडियो को सेव करके नहीं रखना है। आप जो है ये सोचते हो कि हमने सेव कर ली, अब तो अपने ड्राफ्ट के अंदर वीडियो को अब यहाँ पर हम कभी भी इसको अपलोड कर सकते हैं। तो आपको लंबे समय तक जो है ड्राफ्ट के अंदर किसी भी वीडियो को सेव करके नहीं रखना है। और एक ये चीज़ ध्यान रखनी है कि बहुत ज़्यादा मात्रा में, यानी कि आपको 20-30 वीडियो 15 वीडियो सेव करके नहीं रखनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप 5 से 6 वीडियो या 7 वीडियो ही यहाँ पर सेव करके रख सकते हो और उसके बाद में आप पहले उनको अपलोड करोगे और फिर दूसरी वीडियो को आप यहाँ पर सेव करेंगे। ये जो आपके साथ में प्रॉब्लम आती है कि कभी कभी आपकी सारी रील्स डिलीट हो जाती हैं, खुद ऑटोमेटिकली हो जाती हैं, या फिर इस तरह की जो प्रॉब्लम आ रही है कि साउंड नहीं चल रहा है, साउंड गायब हो गया है रील्स की वीडियो के अंदर से, तो ये जो प्रॉब्लम आई है ये आपकी गलती की वजह से आई है कि आपने इतना लंबा समय कर दिया, उन वीडियो को अपलोड नहीं किया और इतनी ज़्यादा मात्रा में यानी कि 20-30-50 वीडियो आपने वहाँ पर सेव करके रखी है। तो यहाँ पर एक क्रिएट हो जाता है, बग क्रिएट हो जाता है, तो उस कारण से जो है हमें ये प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो आपको जो है आगे के लिए ध्यान रखना है कि आपको इस तरह से वीडियो को सेव करके नहीं रखना है। अब यहाँ पर बात आती है कि इसका सॉल्यूशन क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। मैंने यहाँ पर इसमें सब कुछ करके देख लिया है, लेकिन इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। जिस वीडियो का साउंड गायब हो गया तो वो गायब ही रहेगा, वो वापस नहीं आएगी। जो वीडियो डिलीट हो जाती हैं वो वापस नहीं आएंगी इस तरह की वीडियो। तो गाइज आई होप कि आप समझ गए होंगे कि आपकी जो ये प्रॉब्लम है कि कैसे सोल्व होगी और कि आपको जो है आगे के लिए क्या करना चाहिए। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।